महाराष्ट्र के अहिल्यानगर जिले में श्री क्षेत्र पैठण से पंढरपुर के लिए निकली संत एकनाथ महाराज की पालकी यात्रा के दौरान बालम ताकली से लाडजलगांव तक का जर्जर मार्ग श्रद्धालुओं के लिए परेशानी का कारण बना हुआ है। पालकी से जुड़े पदाधिकारियों ने इस मार्ग के स्थायी डामरीकरण की मांग की है। हर वर्ष पालकी यात्रा से पहले प्रशासन सड़क की अस्थायी मरम्मत कराता है, लेकिन बारिश के मौसम में ये मार्ग फिर से खराब हुआ। इस वर्ष भी जिला परिषद के अधिकारियों ने सड़क का निरीक्षण कर मरम्मत कराई, जिससे पालकी यात्रा बिना किसी बाधा के आगे बढ़ सके। पालकी प्रमुख रघुनाथ महाराज पालकी वाले ने कहा कि मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत इस मार्ग का स्थायी डामरीकरण कराया जाए, जिससे श्रद्धालुओं को हर साल कठिनाइयों का सामना न करना पड़े और पालकी यात्रा सुगम और सुरक्षित तरीके से संपन्न हो सके।